हेलो गाइस, आज हम बना रहे हैं अदरक पाक जो सर्दियों में काफ़ी लाभदायक होता है। तो आइए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने ये 250 ग्राम अदरक लिया है, जिसे मैं चाकू की हेल्प से ऊपर से इसका छिलका उतार दूंगी। आप चाहें तो पीलर से भी इसे निकाल सकते हैं। और अच्छी तरीके से छिलका निकाल दिया है मैंने। अदरक को वॉश कर लिया है और छोटे छोटे टुकड़ों में से कट करके मिक्सी जार में डाल दिए हैं। आप चाहें तो घिया-कस से भी इसे कर सकते हैं और तब मिक्सी में इसे ग्राइंड करें। टुकड़ों को मिक्सी में डालने के बाद मैंने इसका एक फाइन पेस्ट बना लिया है। पेस्ट बन के बिल्कुल हमारा तैयार हो गया है। गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है और उसमें जो हमने अदरक का पेस्ट बनाया था उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। और 250 ग्राम मैंने इसमें ये गुड़ ऐड किया है। जितना अदरक है उतना ही गुड़ ऐड करना है। और उसके बाद इसमें मैंने ये 50 ग्राम चीनी ऐड करी है और 50 ml पानी डाला है। तीनों को अच्छी तरीके से मिलाएंगे स्पैचुला की हेल्प से। फ्लेम को मीडियम रखना है। लगातार चलाते रहें, नहीं तो गुड़ और चीनी है वो तले में चिपक जाएंगे और हम जो रेसिपी बना रहे हैं वो खराब हो जाएगी। तो चलाना इम्पोर्टेंट होता है। मैं जब भी आपको बताती हूँ, जब भी कोई रेसिपी बनाती हूँ तब यही बताती हूँ कि जब भी आप कुछ बनाएं तो उसे लगातार चलाते रहें। बॉइल्ड आ गया है और जो उसके अंदर गुड़ के लम्स थे वो सारे अच्छी तरीके से घुल गए हैं और आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसमें उबाल आ रहा है। देखने में बहुत सुंदर लग रहा था, बहुत अच्छी महक आ रही थी इसमें। और इसी स्टेज पे मैं इसमें 1/4 टीस्पून ब्लैक सॉल्ट ऐड करूँगी, 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करूँगी। हल्दी पाउडर एंटी बैक्टीरियल होती है, उसमें कुछ भी मतलब हो तो वो गले को फायदा करती है। और 1/4 टीस्पून मैं इसमें वाइट सॉल्ट ऐड करूँगी और इसके बाद इसे लगातार चलाना है। आप देख सकते हैं लगातार चलाते चलाते इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी अच्छी हो गई है और ये जितना था उसका 1/4 ही रह गया है। और इधर एक किसी भी प्लेट पे या किसी पे जिस पे आप इसे जमाना चाह रहे हैं उस पे चिकना कर लें, नीचे से ग्रीस करके एक तरफ रख लें। और इधर में और इसकी जो जमने की पहचान होती है वो गाइस ये होती है कि इसमें अच्छी तरीके से बबल्स आने लगते हैं और जो गुड़ और जो पेस्ट डाला था हमने अदरक का, उसका कलर बिल्कुल ट्रांसपेरेंट सा वाइट सा होने लगता है। तो बस इसे इस स्टेज पे चेक कर लेते हैं एक बार। मैंने कटोरी में पानी लिया है, उसमें बैटर को डाल रहे हैं और देखिए गोली बनके बिल्कुल तैयार है। इसका मतलब कि हमारा ये मिक्सचर बिल्कुल डन हो गया है। और इसे इस प्लेट पे जो उसमें मैंने ग्रीस किया था उस पे इसे रख देंगे और करीब 15 से 30 मिनट के लिए इसे ठंडा होने देंगे, क्योंकि गरम गरम में हाथ में चिपक सकता है तो हाथ जल भी सकते हैं। ठंडा होने के बाद आप इसे अपने मनचाहे शेप में कट कर लें। मैं इसे चकोर काटूंगी, थोड़ी बड़ी बर्फी शेप में काट रही हूँ, बड़ी बड़ी, ताकि ये खाने में अच्छी भी लगे और सर्दियाँ हैं तो क्वांटिटी भी ठीक ठाक सबके पास पहुँच जाए। वैसे आप इसे छोटे छोटे क्यूब में काट सकते हैं अगर आपके घर में बच्चे छोटे हैं तो, क्योंकि जब भी बच्चों का मन करे आप उठा के उन्हें दे दें। तो ये बहुत ज़्यादा हेल्दी है सर्दियों के लिए। आप इसे ज़रूर ट्राई करें गाइस। और खाने में तो इसका बहुत ही ज़्यादा स्वाद अच्छा था, बस थोड़ा ये टेस्ट मतलब हार्ड था क्योंकि अदरक डला हुआ है। तो कोई बात नहीं, अच्छी चीज़ों में कभी कभी थोड़ा तो उसे इग्नोर करना पड़ता ही है। और यही थी आज की रेसिपी। पसंद आए तो लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।